Burada devam edeceğiz. दीजिए आप। मैं यहाँ जेई हूँ जी, लाल चौक में सिटी ड्रेनेज में। तो यहाँ ये हमारा ये काम चल रहा है, स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज स्कीम ऑफ लाल चौक। ये पानी हमने लिन से वहाँ से स्टॉर्म वाटर ले आना है। ये खिदमत में हमारा डिवाटरिंग स्टेशन बन रहा है और यहाँ से ओल्ड कोर्ट रोड है, वहाँ से उठा के मैशुमा का पानी ये सारा हम वहाँ ले जा रहे हैं। और जो एक्सचेंज से पानी है, एक्सचेंज का पानी हम शोर खान में ले जा रहे हैं। तो सर ये रात को काम करने का आपका क्या? क्योंकि ये हमारे एग्रीमेंट में था, दिस इज़ ए बिजनेस हब, ये लाल चौक एरिया, इसमें दिन को काम नहीं कर सकते हैं दुकानदारों की वजह से या ट्रांसपोर्ट की वजह से। तो ये काम हमें पहले ही अलॉटमेंट में एडवर्टाइज्ड था कि ये रात को काम करना होता है। तो अभी सुबह के 2 बजे है सर जी। तो ये काम कब तक चालू रहेगा और आप काम कब किस टाइम से स्टार्ट करते हैं सर? ये 7 बजे बिल्कुल हमारा क्लियर होना चाहिए रोड, ताकि ट्रैफिक में कोई खलल ना पड़े और दुकान वगैरह इसमें कोई मतलब दुकान खुलने तक ये पूरा बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। तो शाम को ये काम हम 9 साढ़े 9 से शुरू कर लेते हैं। तो जो अभी आप काम कर रहे हैं इस काम में आपका कोई साथ दे रहा है कि आप अपने कोलैबोरेशन है किसी के साथ, क्या आप खुद ही कर रहे हो सर? नहीं जी, ये एक अलॉटेड है, ये अंडर अमृत प्रोजेक्ट है, इसको सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है फंडिंग, और लोगों का भी हमारा इसमें काफ़ी कोऑर्डिनेशन मिल रही है, लोग भी इसमें हमें काफ़ी कोऑर्डिनेशन। तो रात को काम करने का इस वजह आपका यही है, दिन में लोगों को मुश्किलात ना हो? बिल्कुल, इसमें लोगों को मुश्किलात ना आए, इसलिए हम रात को ये काम करते हैं। चलो, थैंक यू हमारे साथ बात करने। थैंक यू।